चेक करो, फिर रात हो चुकी है और हम फिट कर रहे हैं एक होंडा ट्विस्टर का इंजन और चेक करके दिखाता हूँ कि कैसे होती है ओके रिपोर्टा। ये देख सकते हैं, हाथ लगाने की देर को गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है। अगर आपको भी ऐसा कुछ काम कराना है तो आप भी हमारी वर्कशॉप पे आके विजिट कर सकते हैं। सिंगला स्कूटर सेंटर, सर्कुलर रोड, ओल्ड डीसी ऑफिस। तो थैंक यू। आपको भी कराना है तो